afternoon everyone, rather good evening. So dear students, welcome back to P block elements. We are talking about chemistry of group 16 elements, and group 16 elements are oxygen, sulfur, selenium, tellurium and polonium. That we know, we had seen so far the electronic configuration, some basic reactivity, anomalous behavior of oxygen, then we had seen physical properties and chemical properties and reactivity. We had seen chemical reactivity with oxygen, hydrogen, halogen and with metals. Also we had seen oxidation state. Now today we will take compounds of oxygen. And the first compound is dioxygen. Compounds of oxygen, dioxygen, that is what O2 we are talking about. Preparation. First, lab method. Lab method, we will have three lab methods for the preparation of dioxygen. First is decomposition of compounds like chlorates, nitrates, and permanganates. And in that, we are taking example of chlorate. And this is potassium chlorate, which is undergoing decomposition. It is undergoing decomposition, giving twice KCl plus thrice O2 in presence of MnO2 as a catalyst. In presence of MnO2 as a catalyst. So first lab method for the preparation of dioxygen, decomposition of potassium chlorate. MnO2, in presence of MnO2, it decomposes into potassium chloride and oxygen. Next, decomposition, again thermal decomposition of oxides. Oxides ko decompose karenge, to metal oxides hum log le rahe hain. So these metal oxides on thermal decomposition gives oxygen, whereas metal and its compound get separated. So first oxide liya yahan par silver oxide Ag2O on thermal decomposition gives silver and oxygen. So we get oxygen. This we can perform in lab. We take mercuric oxide HgO. And this again on decomposition gives mercury in liquid state plus O2 gas, again we get. Then decomposition of lead oxide PbO2. This PbO2 on decomposition gives lead oxide plus O2 again. So lead dioxide decomposes to lead oxide and oxygen. Okay. So these are the three oxides, metal oxides, which on thermal decomposition again provides us oxygen. Now third decomposition is of peroxide. So hydrogen peroxide on decomposition in presence of MnO2 will give water and dioxygen again. So lab method, there are three lab methods. All the three in fact are decomposition. And decomposition किस किस का कर देते हैं यहाँ पर हम potassium chlorate का decomposition, metal oxide का decomposition and peroxide का decomposition, and this will provide us oxygen. Second method है electrolysis. Okay, and this is a process where electrolysis of water is carried out. Electrolysis of water is carried out, which is giving hydrogen and oxygen. Okay, and hydrogen gas, naturally positive charge, will be collected at cathode, and oxygen negatively charge hoga to collected at anode. So waisa hi yaad rakhna nahi hai na, H2 at cathode, hydrogen positive charge hai, cathode is a negative electrode, so naturally negative electrode pe hydrogen liberate hogi, और एनोड वो पॉजिटिव इलेक्ट्रोड है, वहां पर ऑक्सीजन लिबरेट होगी. तो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन, दिस इलेक्ट्रोलिसिस इज टेकिंग प्लेस.
और अगर आपने रिसेंट न्यूज पढ़ा होगा तो एक सैटेलाइट है जो एक्सपेरिमेंट किया है नासा ने। उन्होंने क्या किया है कि हाफ अ लीटर ऑफ वाटर से एक छोटा सा सैटेलाइट भेजा और उसमें जो एनर्जी जनरेट हो रही है वो यही इलेक्ट्रोलिसिस से हो रही है, यानी इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर। ये हम यहाँ भी कर सकते हैं बट इट इज वेरी कॉस्टली इन इंडियन कॉन्टेक्स्ट, है ना। हमारे यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी वैसे ही बहुत कॉस्टली है तो इलेक्ट्रोलिसिस हम नहीं करते। लेकिन नासा ने क्या किया कि सोलार एनर्जी पे हाफ अ लीटर ऑफ वाटर से 4 महीने से वो सेटेलाइट वहां घूम रहा है। कितना है? ओनली हाफ लीटर ऑफ वाटर, और वहां पर सोलार एनर्जी से ये वाटर की इलेक्ट्रोलिसिस हो रही। हाइड्रोजन इज अ फ्यूल, ऑक्सीजन इज अ फ्यूल, आपने फ्यूल सेल पढ़ा है उसमें, तो ये दोनों सेपरेट होते और फिर दोनों कंबाइन होके एनर्जी देते हैं, तो वो एनर्जी हमें मिलती है यहाँ पर। और यही अभी जो मॉडर्न डेज में जो हमको कैरी आउट करना है एनर्जी सोर्स, वो यही एनर्जी सोर्स रहने वाला है इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर प्रोवाइडिंग हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन। राइट नाउ व्हाई वी आर नॉट डूइंग, बिकॉज द कॉस्ट इज वेरी वेरी एक्सपेंसिव, दैट्स व्हाई वी आर नॉट डूइंग इट। बट फ्यूचर में अगर सोलार एनर्जी से ये इलेक्ट्रोलिसिस हो गई तो आप अपने घर में हाइड्रोजन ऑक्सीजन प्रोड्यूस करके और फ्यूल सेल बना सकेंगे। ओके, तो ये इलेक्ट्रोलिसिस सेकेंड मेथड, पहला डिकम्पोजिशन लैब मेथड, सेकेंड इलेक्ट्रोलिसिस ऑफ वाटर हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन वी गेट, एंड दिस थर्ड इज वॉट नाउ विच वी आर फॉलोइंग एंड वी आर कलेक्टिंग ऑक्सीजन बाई दिस इंडस्ट्रियल मेथड। एंड वॉट इट इज सिंपल सिंपल इंडस्ट्रियल मेथड में क्या है, आपने एयर को पकड़ लिया यानी एयर को कलेक्ट किया, एयर को कलेक्ट करके उसमें से सबसे पहले, मैं यहाँ लिखा नहीं है लेकिन एक्सप्लेन कर रहा हूँ इंडस्ट्रियल मेथड में, ठीक है। एयर को कलेक्ट किया, उसमें से मॉइस्चर और कार्बन डाइऑक्साइड को पहले सेपरेट कर दिया, है ना। कार्बन डाइऑक्साइड और मॉइस्चर को सेपरेट किया, सेपरेट करने के बाद पूरे जो एयर बचा उसको कंप्रेस कर दिया, लिक्विड में कन्वर्ट किया, तो वो एयर जो था वो सारे गैसेस के जो थे उसमें वो लिक्विड फॉर्म में आ गए। अब एक बार लिक्विड फॉर्म में आ गए तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन कर लो आप, तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करेंगे तो आपको ऑक्सीजन और नाइट्रोजन ये दो मेजर कंपोनेंट मिलेंगे, क्योंकि एयर में तो नाइट्रोजन का परसेंटेज सबसे ज्यादा है, तो नाइट्रोजन एक बड़ा मेजर पोर्शन मिलेगा और वहां पर आपको ऑक्सीजन भी मिल जाएगा। तो ये है इंडस्ट्रियल मेथड। फिर से एक बार क्या करते हैं इंडस्ट्रियल मेथड में, एयर जो है उसको कलेक्ट करते हैं और एयर को कलेक्ट करने के बाद उसमें सबसे पहले रिमूव क्या करते हैं, मॉइस्चर अगर वाटर कंटेंट है, क्योंकि एयर में तो मॉइस्चर रहने वाला ह्यूमिडिटी के कारण, प्लस कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन मोनोऑक्साइड अगर वो गैसेस हैं तो उसको रिमूव करते हैं। उसको रिमूव करने के बाद पूरे जो भी कंटेंट है एयर का उसको कंप्रेस कर देते हैं। कंप्रेस करने से वो गैसियस फॉर्म काई में कन्वर्ट होता है लिक्विड में। अब लिक्विड में एक बार कन्वर्ट हो गया तो इजी है सेपरेशन हमारे लिए, फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन लगा दो और आप वहां पर ऑक्सीजन का जो फ्रैक्शन है वो कलेक्ट कर सकते हैं। तो ये मेथड अभी हम यूज करते हैं। नागपुर में एक कंपनी है ना, आईसी करके है, इंडस्ट्रियल कंबशन करके, बहुत पुरानी कंपनी, बहुत नामी कंपनी है। वहां पर ये ऑक्सीजन हाइड्रोजन और ये सारे गैसेस का सेपरेशन होता है ना। तो वहां कभी विजिट कर सके तो जाएंगे आप, तो दिखेगा आपको। सो इंडस्ट्रियल मेथड हो गया, किसके हो गए, 3 मेथड हो गए, डाइऑक्सीजन डिकम्पोजिशन वाले 3, देन इलेक्ट्रोलिसिस सेकेंड मेथड, थर्ड इज इंडस्ट्रियल मेथड, हमने आपको एक्सप्लेन किया। नाउ व्हाट आर द फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ डाइऑक्सीजन। अब ऑक्सीजन की फिजिकल प्रॉपर्टी क्या है, आपने देखा है क्या ऑक्सीजन को? नहीं, क्योंकि वो कलरलेस है। आपने उसको टेस्ट किया क्या, वो ओडरलेस है? टेस्ट किया भी तो पता नहीं लगता, है ना। तो कलरलेस, ओडरलेस एंड स्पेरिंगली सोल्यूबल इन वॉटर, इट इज नॉट हाईली सोल्यूबल इन वॉटर। ऑक्सीजन इज स्पेरिंगली सोल्यूबल। स्पेरिंगली सोल्यूबल से मतलब क्या है, सम पार्ट ऑफ इट गेट सोल्यूबल, इसीलिए आप देखते हैं इट इज स्पेरिंगली सोल्यूबल,
दैट्स वाई जो फिशेस या एक्वेटिक एनिमल है दे कीप ऑन टेकिंग वॉटर एवरी टाइम दे कीप ऑन टेकिंग वॉटर बिकॉज वेरी स्मॉल अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन इज डिजॉल्व इन वॉटर और वो स्मॉल अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन एक्वेटिक एनिमल जो है वो वॉटर में से एक्सट्रैक्ट करते हैं थ्रू गिल्स। ये आपने सबने पढ़ा है गिल्स होते हैं उनमें और वो गिल्स से वो ऑक्सीजन वॉटर में से सेपरेट करके बाकी वॉटर को दे डिस्कार्ड इट एंड दैट इज वॉट वी एंड वाई दे कीप ऑन टेकिंग बिकॉज ऑक्सीजन परसेंटेज इज लेस और जितना पोल्यूटेड वाटर रहेगा उसमें ऑक्सीजन कंटेंट उतना कम हो जाएगा है ना। एक और टर्म आपने पढ़ा होगा बायोलॉजिकल ऑक्सीजन डिमांड BOD और वैसा ही केमिकल ऑक्सीजन डिमांड COD। तो ये जो ऑक्सीजन का परसेंटेज है उसके हिसाब से वो BOD और COD होता है तो स्पेरिंगली सोल्यूबल इन वाटर। नेक्स्ट क्या है आइसोटोप्स ऑफ ऑक्सीजन तो वो तो आपको पता है ऑक्सीजन के तीन आइसोटोप O16 जो आप देखते हैं हमेशा देन O17 एंड O18 है ना। एटॉमिक नंबर क्या रहेगा सबका 8 रहने वाला है क्योंकि आइसोटोप है तो O16 O17 O18 दिस इज अबाउट फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ डाइऑक्सीजन। नेक्स्ट वी विल टेक इट्स केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ डाइऑक्सीजन उसमें रिएक्शन विथ मेटल्स तो केमिकल प्रॉपर्टी ऑक्सीजन मेटल के साथ तो रिएक्ट करता ही है और ऑक्साइड बनाने वाला है तो फर्स्ट मेटल क्या लिया हमने यहाँ पर कैल्शियम प्लस ऑक्सीजन विल गिव कैल्शियम ऑक्साइड। सेकेंड रिएक्शन एल्यूमिनियम मेटल एल्यूमिनियम मेटल उसके साथ रिएक्शन है तो एल्यूमिनियम ऑक्साइड Al2O3 वी गेट हियर एल्यूमिना तो रिएक्शन विथ मेटल रिएक्शन विथ नॉन मेटल। अब नॉन मेटल्स में कार्बन से रिएक्ट ऑक्सीजन करेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड फास्फोरस के साथ रिएक्ट करेगा तो फास्फोरस ऑक्साइड P4 5O2 है ना याद रखने का है विल फॉर्म P4O10 ये 10 ऑक्सीजन ये 4 फास्फोरस फास्फोरस ऑलवेज अवेलेबल इन P4 फॉर्म तो P4 + 5O2 विल गिव P4O10 इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ट्वाइस P2O5 फास्फोरस पेंटोक्साइड बेसिकली ये फॉर्म में ही अवेलेबल रहता है और लिखना ऐसा ही चाहिए तो वी कैन राइट इट लाइक दिस ऑल्सो P4O10 और ट्वाइस P2O5 सो रिएक्शन विथ मेटल एंड रिएक्शन विथ नॉन मेटल। नाउ रिएक्शन विथ अदर कंपाउंड्स अब उसमें कंपाउंड सब टाइप के ले लिए हमने यहाँ पर आयोनिक कंपाउंड ले लिया जिंक सल्फाइड देन हाइड्रोकार्बन ले लिया देन सल्फर डाइऑक्साइड ले लिया और एक एसिड भी यहाँ पर ले लिया। इन सब को ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करना है जिंक सल्फाइड मीथेन सल्फर डाइऑक्साइड एंड हाइड्रोक्लोरिक एसिड दे आर रिएक्टेड विथ ऑक्सीजन। तो फर्स्ट रिएक्शन देखेंगे जिंक सल्फाइड प्लस थ्राइस ओ टू इन प्रेजेंस ऑफ हीट क्या होगा जिंक का ऑक्सीडेशन करेगा सल्फर का भी ऑक्सीडेशन करेगा तो आपको मिलेगा जिंक सल्फाइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड। अब ये मीथेन के साथ ऑक्सीजन की रिएक्शन ये तो आप पढ़ते हैं कंबशन है ना हीट ऑफ कंबशन डिकम्पोजिशन तो मीथेन प्लस ट्वाइस ओ टू जितने कार्बन डाइऑक्साइड जितने वाटर उसके हाफ वाटर मॉलिक्यूल तो ये हाइड्रोकार्बन के साथ ऑक्सीजन की रिएक्शन देन SO2 + O2 तो ये तो बहुत कॉमन और सिंपल सी रिएक्शन है ना SO2 + O2 इन प्रेजेंस ऑफ वेनेडियम पेंटोक्साइड एज अ कैटलिस्ट वी गेट SO3 है ना SO2 को SO3 में ऑक्सीडाइज करेंगे। HCl का ऑक्सीडेशन तो HCl + O2 इन प्रेजेंस ऑफ क्यूप्रिक क्लोराइड Cu(Cl)2 cupric chloride, we get chlorine gas plus H2O. So this is what the reaction with compound. So chemical reaction of dioxygen, you have to remember reaction with metal, non-metal, and various other compounds.
वेरियस अदर कंपाउंड्स के साथ जो रिएक्शन है वो फाइनली कौन सी रिएक्शन है, ऑक्सीडेशन वाला। ऑक्सीजन है तो करेगा क्या, जो भी कंपाउंड आएगा उसको ऑक्सीडाइज कर देगा वो, करेक्ट है। तो यहाँ ये ऑक्सीडेशन कर देगा। अब यूजेज ऑफ डाइऑक्सीजन, अरे ऑक्सीजन का यूज ये भी बताना पड़ता है क्या, है ना। ऑक्सीजन का यूज, ऑक्सीजन इज यूज फॉर व्हाट, है ना, रेस्पिरेशन। तो उसके बिना तो हम जिंदा ही नहीं रह सकेंगे। और फिर आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, अभी कोविड में तो देखते हैं वेंटिलेटर लगे होते हैं और 1 मिनट के लिए भी बंद हो गया तो फिर आप तो जानते हैं उसका कितना बैड इफेक्ट होगा। तो आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन में, है ना, काम आता है। फिर ऑक्सीजन वेल्डिंग एंड कटिंग ऑफ मेटल्स, ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम हमने पढ़ा था। ऑक्सीजन और एसिटिलीन दो अलग सिलेंडर में रहता है एंड दे आर कंबाइंड टुगेदर विल मेक अ ऑक्सी एसिटिलीन फ्लेम विच इज यूज फॉर कटिंग एंड वेल्डिंग ऑफ मेटल्स। रॉकेट फ्यूल, रॉकेट फ्यूल उसमें हाइड्राजीन यूज करते हैं और यही बचाने का है ना। जो मैंने यहाँ बात की थी ना आपसे इलेक्ट्रोलिसिस, तो जो भी रॉकेट लॉन्च होते हैं, सैटेलाइट लेके जाते हैं जो रॉकेट, उसमें हाइड्राजीन होता है एंड हाइड्राजीन इज पॉइजनस। तो ये हाइड्राजीन को एलिमिनेट करके ये वाटर को यूज करना है आगे फ्यूचर में। तो रॉकेट फ्यूल, ऑक्सीजन अलोंग विथ हाइड्राजीन टुगेदर विल यूज एज ए रॉकेट फ्यूल। एंड रेस्पिरेशन, वो जो मैंने पहले बताया था आपको, तो रेस्पिरेशन, आर्टिफिशियल रेस्पिरेशन, वेल्डिंग एंड कटिंग ऑफ मेटल्स, रॉकेट फ्यूल इन प्रेजेंस ऑफ हाइड्राजीन आर द यूजेस ऑफ डाई ऑक्सीजन। तो डाई ऑक्सीजन में क्या क्या पढ़ लिया, मेथड्स पढ़े आपने, तीन मेथड डिकम्पोजिशन के, लैब मेथड बोलेंगे उसको। सेकेंड इज इलेक्ट्रोलिसिस, वो आपको पता है, हाइड्रोजन विल बी सेपरेटेड एट कैथोड, ऑक्सीजन विल बी सेपरेटेड एट एनोड। देन थर्ड मेथड आपने पढ़ा इंडस्ट्रियल मेथड, जो मैंने एक्सप्लेन किया। देन फिजिकल प्रॉपर्टीज आप देख रहे हैं, और केमिकल प्रॉपर्टीज में थ्री केमिकल प्रॉपर्टीज विथ मेटल, नॉन मेटल एंड अदर कंपाउंड, इट ऑक्सीडाइजेस ऑल अदर कंपाउंड एंड यूजेस आर हियर। सो दिस इज ऑल अबाउट डाई ऑक्सीजन। नाउ उसी से रिलेटेड और कुछ ऑक्साइड्स, है ना। अब ऑक्सीजन है तो उसमें ऑक्साइड्स बनते हैं बेटा, तो वो ऑक्साइड्स कैसे बनेंगे। ऑक्साइड्स आर बेसिकली थ्री टाइप, है ना। एक होता है एसिडिक ऑक्साइड, दूसरा होता है बेसिक ऑक्साइड और तीसरा होता है एम्फोटेरिक ऑक्साइड। यहाँ पर एक ऑक्साइड और पढ़ेंगे हम, उसे हम कहेंगे न्यूट्रल ऑक्साइड, है ना। तो ऑक्साइड्स, ऑक्साइड्स आर इनफैक्ट बाइनरी कंपाउंड। बाइनरी कंपाउंड मीन्स इट इज फॉर्म बाय कंबाइनिंग टू कॉम्पोनेंट, है ना। बाइनरी मीन्स इट इज फॉर्म बाय द कॉम्बिनेशन ऑफ टू कॉम्पोनेंट। एंड दीज बाइनरी कंपाउंड अगर आप देखेंगे, जैसे सल्फर के साथ, कार्बन के साथ, नाइट्रोजन के साथ, क्लोरीन के साथ, दे आर कंबाइनिंग, कैल्शियम के साथ, बेरियम के साथ, ऑक्सीजन कंबाइन हो रहा, इसे हम कहेंगे बाइनरी कंपाउंड। बाइनरी मीन्स हैविंग टू कॉम्पोनेंट, ओके। तो बाइनरी कंपाउंड ऑफ ऑक्साइड ये हम देखेंगे। एंड दीज ऑक्साइड आर क्लासिफाइड इन टू फोर टाइप, एसिडिक, बेसिक, एम्फोटेरिक एंड न्यूट्रल ऑक्साइड। अब एसिडिक ऑक्साइड, ये सारे एसिडिक ऑक्साइड, एसिडिक ऑक्साइड क्यों बोलेंगे, बिकॉज व्हेन दे आर डिजोल्व इन वाटर दे प्रोड्यूस एसिड्स। जैसे यहां पर देखो, SO2 को वाटर में डिजोल्व किया, क्या बना, H2SO3। H2SO3 क्या हुआ, सल्फ्यूरस एसिड, सल्फ्यूरस। अब SO3 को आप वाटर में डिजोल्व करो तो H2SO4 बनेगा, तो सल्फ्यूरिक एसिड हो जाएगा, करेक्ट है। तो व्हाई दे आर टर्म्ड एज एसिडिक ऑक्साइड, बिकॉज व्हेन दे आर डिजोल्व इन वाटर दे फॉर्म एसिड, दे प्रोड्यूसेस एसिड। वैसे ही आप लोग अपने प्रैक्टिकल्स में एसिड रेडिकल, बेसिक रेडिकल्स पढ़ते हैं, तो व्हाट डज इट मीन, व्हाई दे आर नोन एज एसिड रेडिकल्स, बिकॉज व्हेन दे आर डिजोल्व इन वाटर दे प्रोड्यूसेस एसिड। बेसिक रेडिकल्स, तो वैसे ही बेसिक रेडिकल्स में क्या होगा, व्हेन दे आर डिजोल्व इन वाटर दे प्रोड्यूसेस बेस, बेसिक सॉल्यूशन। तो ये बेसिक ऑक्साइड सेकेंड टाइप। तो बेसिक ऑक्साइड कैल्शियम ऑक्साइड, बेरियम ऑक्साइड,
H2O. अब यहाँ पर ये बेसिसिटी को प्रोड्यूस करना है, तो बेसिसिटी प्रोड्यूस करने के लिए एक तो पहले उसको वाटर में डिसॉल्व किया तो बेस मिल गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। दूसरा बेसिक और प्रूव करना है ऑक्साइड को, तो क्या करते हैं उसको एसिड से रिएक्ट कर देते हैं कि बेसिक ऑक्साइड आर दोज विच ऑन रिएक्शन विथ एसिड प्रोड्यूसेस सॉल्ट एंड वाटर। दैट इज द अदर वे ऑफ डिफाइनिंग बेसिक ऑक्साइड एज वेल एज एसिडिक ऑक्साइड। एसिडिक ऑक्साइड में भी ये लॉजिक लगेगा। एक तो लॉजिक क्या लगा फिर से एक बार, एसिडिक ऑक्साइड क्या होते हैं, व्हेन डिसॉल्वड इन वाटर प्रोड्यूसेस एसिडिक सॉल्यूशन। दूसरा क्या होगा, एसिडिक ऑक्साइड को अगर बेस के साथ रिएक्ट करते हैं तो क्या मिलना चाहिए हमको, सॉल्ट एंड वाटर। तो यहां देखेंगे आप SO2 को बेस से रिएक्ट किया तो यहां पर सोडियम सल्फेट सॉल्ट मिल गया और H2O ये वाटर आ गया। तो दोनों डेफिनेशन में हमने दो रिएक्शन दे दिया। क्या डेफिनेशन है बेटा, एक बार फिर से, एसिडिक ऑक्साइड आर दोज विच व्हेन डिसॉल्वड इन वाटर प्रोड्यूसेस एसिड एंड ऑन रिएक्शन विद बेस प्रोड्यूसेस सॉल्ट एंड वाटर। तो ये सॉल्ट एंड वाटर आ गया। अब बेसिक ऑक्साइड यहाँ पर है, बेसिक ऑक्साइड में भी यही लॉजिक लग रहा है, व्हेन डिसॉल्वड इन वाटर प्रोड्यूसेस बेस एंड ऑन रिएक्शन विद एसिड प्रोड्यूसेस सॉल्ट एंड वाटर। तो यहाँ देखेंगे बेसिक ऑक्साइड कैल्शियम ऑक्साइड लिया, इसको वाटर में डिसॉल्व किया तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड हाइड्रोक्साइड आ गया, यानी बेसिक सॉल्यूशन हो गया। अब एक ऑक्साइड लिया उसको एसिड से रिएक्ट कर दिया तो बेरियम ऑक्साइड को एसिड से रिएक्ट किया, अगर ये सॉल्ट एंड वाटर देगा तो बेरियम ऑक्साइड बेसिक होगा। ये है क्लियर? देखिए BaCl2 इज अ सॉल्ट एंड प्रोवाइडिंग वाटर। तो एसिडिक ऑक्साइड बेसिक ऑक्साइड कितना सिंपल है, ऑक्साइड बने तो अगर एसिडिक ऑक्साइड लिखना है आपको तो SO2 SO3 CO2 N2O5 Cl2O7 ये एसिडिक ऑक्साइड हो गए, ये बेसिक ऑक्साइड जो आपके पास में लिखे हैं। अब थर्ड है एम्फोटेरिक ऑक्साइड, थोड़ा मैं इस तरफ से आपको समझाऊं, है ना, एम्फोटेरिक ऑक्साइड। तो एम्फोटेरिक ऑक्साइड आर व्हाट, ऑन रिएक्शन विथ एसिड प्रोड्यूसेस सॉल्ट एंड वाटर, ऑन रिएक्शन विथ अ बेस प्रोड्यूसिंग सॉल्ट एंड वाटर। अब पहली रिएक्शन आप देखेंगे Al2O3 को NaOH के साथ रिएक्ट किया, तो यहां पर ये Al2O3 एज एन एसिड वर्क करेगा और देगा ये सॉल्ट हमें यहाँ पर, है ना। तो ये सॉल्ट मिला सोडियम मेटा एल्यूमिनेट, है ना, तो Na3 AlOH ट्वाइस सोडियम एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड दिस सॉल्ट वी गेट। तो यहां पर बेस है NaOH, Al2O3 ऑक्साइड है एल्यूमिना एल्यूमिनियम ऑक्साइड एल्यूमिना जिसका कॉमन नेम है। जब बेस से रिएक्ट करेगा तो Al2O3 एसिड के जैसा बिहेव करेगा, आपको सॉल्ट मिल गया यहाँ पर, करेक्ट है, यू गेट सॉल्ट हियर। नेक्स्ट इसमें फिर से एल्यूमिना लिया, नाउ दिस टाइम इट इज रिएक्टेड विथ HCl। नाउ व्हेन इट इज रिएक्टिंग विथ HCl मीन्स इट इज एक्टिंग एज अ बेस बिकॉज इट अगेन प्रोड्यूसेस सॉल्ट। तो देखेंगे आप यहाँ पर इट अगेन प्रोड्यूसेस सॉल्ट, तो दिस इज वॉट वी से दैट एल्यूमिना इज अ एम्फोटेरिक ऑक्साइड। एल्यूमिना Al2O3 एल्यूमिनियम ऑक्साइड इज अ एम्फोटेरिक ऑक्साइड बिकॉज इट प्रोड्यूसेस सॉल्ट ऑन रिएक्शन विथ अ बेस एज वेल एज विथ अ एसिड। बेस से रिएक्ट करेंगे तो भी सॉल्ट दे रहा है, एसिड से रिएक्ट करेंगे तो भी सॉल्ट देगा, तो इट मीन्स दिस कैन एक्ट एज एन एसिड एज वेल एज अ बेस। तो एसिडिक ऑक्साइड हो गया, बेसिक ऑक्साइड हो गया, अभी एम्फोटेरिक ऑक्साइड आ गया। अब नेक्स्ट ऑक्साइड है न्यूट्रल ऑक्साइड, इट इज नाइदर एसिडिक नॉर बेसिक इन नेचर एंड दीज ऑक्साइड्स आर कार्बन मोनोऑक्साइड नाइट्रिक ऑक्साइड एंड डाइनाइट्रोजन ऑक्साइड। सो दीज आर द न्यूट्रल ऑक्साइड। सो दिस इज ऑल अबाउट व्हाट वी सी इज डाइऑक्सीजन एंड टाइप्स ऑफ ऑक्साइड्स। वी विल सी द नेक्स्ट इज ओजोन।
Okay, dear students. So please rejoin again and we will continue with the group 16 elements. We are talking about oxides. So dioxygen ho gaya hamara. Now we'll begin with the next compound, that is ozone. Compound of oxygen, and the next is ozone O3. As you all know, it is so important. So how does this ozone get created in the upper atmosphere? अपर एटमोस्फियर में जो ऑक्सीजन है इट गेट्स ब्रोकन डाउन बाय यूवी रेडिएशन अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो अपर एटमोस्फियर में है इट ब्रेक दिस ऑक्सीजन इनटू एटॉमिक ऑक्सीजन तो O2 अल्ट्रावायलेट रेडिएशन जो अपर एटमोस्फियर में है उससे ये ब्रेक होके एटॉमिक ऑक्सीजन में कन्वर्ट होगा और फिर ये एटॉमिक ऑक्सीजन दूसरे O2 से कंबाइन होके प्रोड्यूस करेगा O3. सो दिस इज हाउ द ओजोन इज क्रिएटेड इन अवर एटमोस्फियर. करेक्ट है? तो क्या है, सिंपल सी बात है, O2 को यूवी रेडिएशन से ब्रेक करेंगे एटॉमिक ऑक्सीजन में और दिस एटॉमिक ऑक्सीजन कंबाइंस विद अदर O2 प्रोड्यूसिंग O3, दैट इज ओजोन. अब लैब में प्रिपेयर करना है तो कैसे करेंगे, तो उसके लिए लैब मेथड है बाय पासिंग साइलेंट इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज थ्रू ऑक्सीजन. तो इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज थ्राइस O2 से इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज इलेक्ट्रिक करंट पास करेंगे विच गेट कन्वर्टेड टू O3 ट्वाइस O3 एंड दिस इज अ एंडोथर्मिक रिएक्शन. इट एब्जॉर्ब्स एनर्जी एंड डेल्टा एच इज फाउंड टू बी +142 kJ. And this is what the conversion of oxygen to ozone. Lab में कैसे बनाएंगे? Oxygen को ozone में convert करना है by passing a silent electrical discharge. अब ये silent electrical discharge जाने क्या होता है? Electric discharge जो रहता है वो normally spark करता है, उससे आपको दिखता है कुछ आवाज आती है. तो यहाँ क्या करेंगे, उसको एक liquid इसमें हम dip करेंगे तो वो साइलेंट डिस्चार्ज बनता है. तो थ्राइस O2 गैसियस दैट साइलेंट इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज विल कन्वर्ट ऑक्सीजन इनटू ओजोन एंडोथर्मिक रिएक्शन. तो ओजोन का लैब प्रिपरेशन हो गया. अब इंडस्ट्रियल प्रिपरेशन होता नहीं है ओजोन का, अगर होता तो फिर डिप्लीशन को हम कंट्रोल कर सकते थे. नाउ फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ओजोन. अब ओजोन का फेज में अलग अलग कलर होता है. अगर गैस फेज में रहेगा तो ओजोन का कलर पेल ब्लू होगा, लिक्विड फेज में आ गया तो डार्क ब्लू हो जाएगा और सॉलिड फेज में आ गया तो वायलेट ब्लैक कलर के इसमें ओजोन हमको मिलेगा. तो फेज के हिसाब से उसका कलर चेंज हो रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि मोर और लेस ब्लू टू ब्लैक इसी में है वो. तो पेल ब्लू इज गैसियस फेज, डार्क ब्लू लिक्विड फेज एंड वायलेट ब्लैक इज द सॉलिड फेज फॉर ओजोन. इट इज फाउंड टू बी डायमैग्नेटिक इन नेचर. ऑक्सीजन इज पैरामैग्नेटिक बट ओजोन इज डायमैग्नेटिक. इट गेट रिपेल्ड फ्रॉम मैग्नेटिक फील्ड, डायमैग्नेटिक. नाउ केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ओजोन. तो ओजोन हमने देखा एटमोस्फियर में कैसे बना, लैब में कैसे बना सकते हैं, ऑक्सीजन को ओजोन में कन्वर्ट करेंगे बाय पासिंग इलेक्ट्रिकल डिस्चार्ज और उसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज में याद रखने लायक क्या है, इट इज डायमैग्नेटिक इन नेचर. केमिकल प्रॉपर्टीज ऑफ ओजोन. तो ओजोन इज एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, इट इज अ ब्लीचिंग एजेंट एंड एज वेल एज इट कैन एक्ट एज अ रिड्यूसिंग एजेंट ऑल्सो. तो ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, मेटल लिया हमने PbS लिया यहाँ पर, लेड सल्फाइड है ना, तो ये लेड सल्फाइड PbS प्लस थ्राइस O3 विल गिव PbSO4 प्लस 4O2. सो दिस इज व्हाट द ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी. इट ऑक्सीडाइजेज लेड एज वेल एज लेड सल्फाइड इनटू लेड सल्फेट है ना. ये क्या है, लेड सल्फेट, और यहां क्या लिखेंगे, लेड सल्फाइड.
CHIDE या FIDE, lead sulfide. Then it oxidizes potassium iodide in presence of water. तो potassium iodide को oxidize करेंगे तो क्या मिलेगा आपको? Iodine मिलेगा. So twice KOH plus H2O plus ozone will give twice KOH, alkali मिल गया, and potassium iodide get oxidized to iodine. Then next is what? Nitric oxide. This is known as nitric oxide, combines with ozone and will create, it oxidize this nitric oxide into nitrogen dioxide. Nitrogen dioxide. And this is the dangerous reaction, nitrogen dioxide. Why I am saying this is dangerous? Because हम जो rocket fuel use करते हैं, है ना, वो rocket fuel की अभी हमने बात की थी, उसमें क्या होता है? Hydrazine is a nitrogen containing aromatic compound. Hydrazine. वो hydrazine atmosphere में जाने के बाद काय में convert होता है? Nitric oxide में. जो rocket है, rocket fuel क्या emit करता है? Nitric oxide. ये nitric oxide जो atmosphere में ozone है उसके साथ combine होके क्या बना देता? Nitrogen dioxide. तो जब ये नाइट्रिक ऑक्साइड ओजोन के साथ कंबाइन होगा तो नेचुरली ओजोन तो यूज्ड अप हो गया. ओजोन यूज्ड हो गया तो डिप्लीशन चालू हो जाएगा वहां पर. तो ये डिप्लीशन शुरू होगा किसके कारण? नाइट्रिक ऑक्साइड के कारण. और नाइट्रिक ऑक्साइड एटमोस्फियर में बनेगा कैसे? हम जो रॉकेट में फ्यूल यूज करते हैं उसमें हाइड्रोजन होता है, वो हाइड्रोजन नाइट्रिक ऑक्साइड प्रोड्यूस करता है. तो देखो कैसी चेन रिएक्शन बनती है ना. चेन रिएक्शन से मतलब कैसा है कि हम एक अच्छे काम के लिए रॉकेट से लॉन्च कर रहे हैं सैटेलाइट को, लेकिन वो रॉकेट में जो फ्यूल है वो वहां पर अपर एटमॉस्फेयर में जाके पोल्यूशन क्रिएट कर रहा इन द फॉर्म ऑफ नाइट्रिक ऑक्साइड. और वो नाइट्रिक ऑक्साइड कैसे कंबाइन होता है अपर एटमॉस्फेयर में ओजोन के साथ में और गेट ऑक्सीडाइज टू नाइट्रोजन डाइऑक्साइड. और ओजोन धीरे धीरे यूज होते जा रही और उसका डिप्लीशन हो रहा. दिस इज वन थ्योरी, है ना. दिस इज नॉट द ओनली कॉज ऑफ ओजोन डिप्लीशन. दिस इज वन ऑफ द कॉज ऑफ ओजोन डिप्लीशन. बाकी का कॉज आपको पता है ना, क्या क्या है बाकी के कॉज में ओजोन डिप्लीशन में? सीएफसी हमने पढ़ा था, है ना, फ्लोरोक्लोरोकार्बन, है ना, कार्बन, फ्लोरो क्लोरोकार्बन, फ्लोरो फ्लोरोकार्बन, उससे भी क्या बोलते हैं ओजोन का डिप्लीशन होता है. तो अभी हम पढ़ रहे हैं ओजोन, तो इसमें डिप्लीशन केमिकली क्या हो रहा है? नाइट्रिक ऑक्साइड गेट ऑक्सीडाइज टू नाइट्रोजन डाइऑक्साइड. अगर आपको डिप्लीशन ऑफ ओजोन पे शॉर्ट नोट लिखने आएगा तो आप ये रिएक्शन लिखेंगे और इससे रिलेटेड दो तीन सेंटेंसेस लिखेंगे. ये नाइट्रिक ऑक्साइड बेटा जनरेट कहां पर क्यों होता है? बिकॉज ऑफ रॉकेट फ्यूल विच इज कंटेनिंग हाइड्रोजन. ओके, तो ये ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी होगी. अब ब्लीचिंग प्रॉपर्टी. ब्लीचिंग प्रॉपर्टी तो बहुत इजी है ना. अब इसमें ऑक्सीजन है, ओजोन है, ओजोन काय में ब्रेक होता है? O2 में और नेसेंट ऑक्सीजन. ये नेसेंट ऑक्सीजन जो ओजोन रिलीज करता है उसके हम क्या कर सकते हैं, जो कलर मैटर है उसको ये नेसेंट ऑक्सीजन ब्लीच कर देगा एंड वी गेट कलरलेस मैटर. तो कलर को ब्लीच करने के लिए ओजोन का यूज होता है और इसे कहते हैं ड्राई ब्लीच. ड्राई ब्लीच यानी रिएक्टिंग विथ ओजोन, ड्राई ब्लीच, है ना. तो कलर मैटर को ओजोन से रिएक्ट करेंगे एंड वी गेट कलरलेस मैटर. तो ब्लीचिंग प्रॉपर्टी हो गया, पहला हो गया ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी. उसमें तीन रिएक्शन पढ़े हमने, एक लेड सल्फाइड, दूसरा पोटेशियम आयोडाइड और थर्ड वाला तो बहुत इंपॉर्टेंट है, मैंने हैशटैग लगा के रखा है याद रखने के लिए कि नाइट्रिक ऑक्साइड ओजोन से कंबाइन होके नाइट्रोजन डाइऑक्साइड में कन्वर्ट होता
एकदम सिंपल रिएक्शन है लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट है, शॉर्ट नोट्स ऑन डिप्लीशन ऑफ ओजोन के लिए। सेकेंड प्रॉपर्टी पढ़ लिया ब्लीचिंग, ये भी उतना ही सिंपल है कि ओजोन प्रोवाइड नेसेंट ऑक्सीजन दैट इज यूज फॉर ब्लीचिंग पर्पज। ओके, नेक्स्ट इज रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी ऑफ ओजोन। रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी में क्या होगा कि अब यहाँ हम देख रहे हैं हाइड्रोजन परऑक्साइड गेट रिड्यूस्ड बाय द एक्शन ऑफ ओजोन। बहुत सिंपल है, H2O2 प्लस O2 ऑक्सीजन इज एक्टिंग एज ए रिड्यूसिंग एजेंट। रिड्यूसिंग एजेंट की डेफिनेशन क्या है, बेसिक वाली, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन एंड रिमूवल ऑफ ऑक्सीजन। तो ये O2 में से जो एक्स्ट्रा O है ना ऑक्सीजन, वो रिमूव हो जा रहा और यहाँ वाटर मिल गया और ऑक्सीजन मिल गया। तो H2O2 का डिकम्पोजिशन ही है ये रिएक्शन, बट विद द हेल्प ऑफ ओजोन। इसके पहले भी हमने इसका डिकम्पोजिशन पढ़ा था, वहां भी वाटर और ऑक्सीजन ही बन रहा था, लेकिन उस वक्त हमने कैटलिस्ट यूज किया था MnO2। अभी कैटलिस्ट यूज नहीं करेंगे, ओजोन यूज हो रहा है टू डिकम्पोज हाइड्रोजन परऑक्साइड विच इज अ रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी ऑफ ओजोन। नेक्स्ट बेरियम ऑक्साइड BaO2, इसको भी ओजोन के साथ रिएक्ट करेंगे तो BaO+O2 बेरियम ऑक्साइड, तो यहाँ पर इसका भी रिडक्शन हो गया। अब स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन, स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन बहुत सिंपल है, ये भी ऑक्सीजन जो ओजोन रहेगा, ओजोन का स्ट्रक्चर ये भी एंगुलर ही होने वाला है, लाइक SO2, SO2 का स्ट्रक्चर भी एंगुलर है और ये ओजोन का भी स्ट्रक्चर एंगुलर होगा। क्यों होगा, क्योंकि ओजोन में जो बॉन्ड लेंथ है, यहां पर लिखा हूं मैंने बॉन्ड लेंथ है ना, कौन सी ओ बॉन्ड लेंथ कितना है, 128 पिकोमीटर, बॉन्ड लेंथ इज 128 पिकोमीटर। और बॉन्ड एंगल मिलेगा आपको, बॉन्ड एंगल 117 डिग्री। तो यहां पर ये ओजोन, ओजोन के स्ट्रक्चर में हम क्या देख रहे हैं, दे आर थ्री ऑक्सीजन विच आर प्रोवाइडेड हियर विथ ऑल्टरनेट डबल एंड सिंगल बॉन्ड। तो एक ऑक्सीजन के साथ डबल बॉन्ड, जिसके साथ डबल बॉन्ड रहेगा उस पे दो लोन पेयर, जिसके पास सिंगल बॉन्ड बनेगा वो थ्री लोन पेयर एंड विथ अ नेगेटिव चार्ज ओवर इट। और ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर हो जाएंगे, वन एंड टू आर द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन। अब नेक्स्ट रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर में क्या करेंगे कि अदर बॉन्ड विल बी कन्वर्टेड टू अ डबल बॉन्ड। तो ये डबल बॉन्ड हो गया और यहां पर रहेगा सिंगल बॉन्ड। और जहां सिंगल बॉन्ड है आपको क्या करना है, थ्री लोन पेयर बतानी है और नेगेटिव चार्ज रहेगा। जहां डबल बॉन्ड है वहां पर दो लोन पेयर बतानी है। तो स्ट्रक्चर वन एंड टू कैनोनिकल फॉर्म है, रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, ये रेजोनेंस का साइन है, वन एंड टू आर रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर। अब स्ट्रक्चर थ्री जो हम बना रहे हैं ये है रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर, और ये रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर मोस्ट स्टेबल स्ट्रक्चर, इसमें ये जो डबल बॉन्ड है ये यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड है दोनों भी ऑक्सीजन पे, एंड दैट्स व्हाई द बॉन्ड लेंथ इज वन, बॉन्ड लेंथ इज 128 पिकोमीटर बॉन्ड लेंथ। और बॉन्ड एंगल कितना आएगा, अब स्टेबल जो फॉर्म है उसी में बॉन्ड एंगल देखेंगे आप, इट इज 117 डिग्री बॉन्ड एंगल। तो ये ओजोन का स्ट्रक्चर हो गया, एंगुलर स्ट्रक्चर मिला, इट कैन बी एक्सप्लेन विद द हेल्प ऑफ रेजोनेंस। स्ट्रक्चर वन ये रेजोनेंस आ गया, डबल बॉन्ड ऑल्टरनेट वन एंड टू, और थर्ड उसका रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर। और रेजोनेंस हाइब्रिड स्ट्रक्चर में 128 पिकोमीटर इज द बॉन्ड लेंथ एंड 117 डिग्री इज द बॉन्ड एंगल वी ऑब्जर्व इन रेजोनेंस। ओके, तो रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन।
दिस इज स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन. तो यहाँ पर ओजोन कंप्लीट हो रहा है. इफ वी टेक यूजेज हियर, तो यूजेज में क्या है, ब्लीचिंग एक्शन तो हमने देखा है, आइवरी को ब्लीच करता है, फ्लोर को ब्लीच करता है, ऑयल का ब्लीचिंग में काम आता है ना, आटा मैदा हम लोग देखते हैं ना, उन सब को ब्लीच करने के काम आता है, क्लॉथ का ब्लीचिंग में काम आता है, ऑयल को ब्लीच करते हैं. इट कैन एक्ट एज जर्मीसाइड, जर्म्स को किल करने के लिए. स्टरलाइजिंग ऑफ वाटर, आप वाटर में देखते हैं ओजोन कंटेंट रहता है, कुछ जो प्यूरिफाइड वाटर बोलते, मिनरल वाटर तो नहीं बोलना चाहिए, वो प्यूरिफाइड वाटर बॉटल में आप देखेंगे ओजोन कुछ कंपनियां ऐड करती है टू किल द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स. तो स्टरलाइजेशन ऑफ वाटर, देन एयर प्यूरिफायर है ना, क्राउडेड प्लेस में ओजोन को रिलीज करते हैं इन द फॉर्म ऑफ मिस्ट. नागपुर में जो रेलवे स्टेशन है वहां आप देखेंगे प्लेटफॉर्म नंबर 1 में, तो वहां पर वो मिस्ट का स्प्रे होता है समर में टू ब्रिंग डाउन द टेम्परेचर. उसी मिस्ट में अगर ओजोन ऐड कर दिए तो क्या होगा, वो एयर प्यूरिफायर भी होगा और कूलिंग इफेक्ट भी देता है. तो ओजोन एज अ एयर प्यूरिफायर, ओजोन एज अ जर्मीसाइड, ओजोन एज फॉर स्टरलाइजिंग वाटर टू किल माइक्रो ऑर्गेनिजम्स है ना, वाटर के उसमें ओजोन पास करते हैं. इट इज यूज इन द मैन्युफैक्चरिंग ऑफ सिंथेटिक कैम्फर है ना. कैम्फर नेचुरल प्रोडक्ट है लेकिन आर्टिफिशियली भी प्रिपेयर करते हैं, तो वो ओजोन से बनता है. एंड इट इज ऑल्सो यूज फॉर द प्रिपरेशन ऑफ KMnO4. तो ओजोन हम पढ़ रहे हैं, ओजोन में बेटा प्रिपरेशन देखा हमने, एटमोसफियर में कैसे होता है, लैब में तो सिंपल ऑक्सीजन को ओजोन में कन्वर्ट करना है, फिजिकल प्रॉपर्टी में देखा इट इज डायमैग्नेटिक, देन केमिकल प्रॉपर्टीज, थ्री केमिकल प्रॉपर्टी, ऑक्सीडाइजिंग, ब्लीचिंग एंड रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, एंड देन स्ट्रक्चर ऑफ ओजोन, एंगुलर स्ट्रक्चर रहता है, 1 and 2 आर द रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर 3 इज अ रेजोनेंस हाइब्रिड, स्टेबल स्ट्रक्चर, व्हाट इज बॉन्ड लेंथ, 128 पिकोमीटर, दिस बॉन्ड लेंथ इज बिटवीन सिंगल बॉन्ड एंड डबल बॉन्ड है ना, नाइदर सिंगल बॉन्ड नॉर डबल बॉन्ड, वो दोनों के बीच में ये बॉन्ड लेंथ आ गया, और एंगुलर ज्योमेट्री है तो उसका बॉन्ड एंगल 117 डिग्री आ गया. यूजेस तो अभी हमने बोल दिए आपको. अब एक लास्ट वाला कंपाउंड जो है यहाँ पर वो है सल्फर डाइऑक्साइड, तो थोड़ा सा उसको आज कवर करते हैं सो दैट बाय टुमारो वी कैन कंप्लीट दिस. तो कंपाउंड ऑफ सल्फर, इसमें सल्फर डाइऑक्साइड और सल्फ्यूरिक एसिड, ऐसे दो कंपाउंड पढ़ने हैं अपने को. सल्फर डाइऑक्साइड लैब मेथड फ्रॉम सल्फर. अब लैब मेथड फ्रॉम सल्फर क्या है, सल्फर, ये सल्फर सॉलिड लिया, उसको कंबशन किया O2 गैस में, तो क्या मिल गया आपको, SO2 गैस बन गया सल्फर डाइऑक्साइड है ना, फ्रॉम सल्फाइट. अब ये है थोड़े दूसरे कंपाउंड यूज करने का है, तो हम लेते हैं यहाँ पर सोडियम सल्फाइट है ना, सोडियम सल्फाइट वी टेक एंड रिएक्ट विथ कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड. तो कॉन्सेंट्रेटेड सल्फ्यूरिक एसिड सोडियम सल्फाइट से रिएक्ट करेंगे तो आपको मिलेगा सोडियम सल्फेट. देखिए सल्फाइट SO3 का SO4 में कन्वर्शन हो गया, ये याद रखना है अपने को है ना, सोडियम सल्फाइट गेट कन्वर्टेड टू सोडियम सल्फेट एंड रिलीजिंग सल्फर डाइऑक्साइड गैस, यही तो हमें प्रिपेयर करना है. तो फ्रॉम सल्फाइट विद द हेल्प ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड वी गेट सोडियम सल्फेट वाटर एंड SO2 गैस. तो SO2 प्रिपेयर हो गया फ्रॉम सल्फाइट, सेकेंड मेथड हो गई, फर्स्ट इज फ्रॉम सल्फर एंड थर्ड इज फ्रॉम सल्फाइड्स है ना. दोनों की स्पेलिंग का डिफरेंस देखेंगे, SULFITE SULFIDE है ना, सल्फाइड्स एंड सल्फाइड्स, बट दिस इज द इंडस्ट्रियल मेथड. तो ये इंडस्ट्रियल मेथड है विच कैन बी प्रिपेयर्ड बाय टेकिंग जिंक सल्फाइड इनटू द यूज जिंक सल्फाइड
SULFIDE जिंक सल्फाइड, यहाँ पर यूज करेंगे आयरन सल्फाइड, और क्या करना है रोस्टिंग। रोस्टिंग तो पता है आपको टेक्निक क्या होता है, रोस्टिंग यानी हीटिंग इन एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, हीटिंग इन इन प्रेजेंस ऑफ एक्सेस ऑफ ऑक्सीजन, है ना, एट हाई टेम्परेचर, एब्सेंस ऑफ ऑक्सीजन, रोस्टिंग एंड कैल्सिनेशन पढ़ा था आपने, है ना। हाँ, तो यहाँ पर ये रोस्टिंग करना है ऑक्सीजन के साथ, भून लेने का इसको, है ना, रोस्ट करने का। तो ऑक्सीजन सल्फर जिंक सल्फाइड रोस्टिंग करेंगे तो क्या होगा, ऑक्सीडेशन हो जाएगा, ऑक्सीजन जब यूज कर रहे हैं तो जिंक का ऑक्साइड बनेगा, सल्फर का डाइऑक्साइड बनेगा। तो जिंक ऑक्साइड एंड सल्फर डाइऑक्साइड कैन बी ऑब्टेन्ड, हमारा तो टारगेट है सल्फर डाइऑक्साइड प्रिपरेशन। तो इसमें सल्फाइड में जिंक सल्फाइड और दूसरा रहेगा आयरन सल्फाइड। तो आयरन सल्फाइड का फॉर्मूला क्या है, Fe(S2), है ना, Fe(S2) लिया आपने और उसे रिएक्ट कर रहे हैं 11 टाइम्स O2 से, फिर से ऑक्सीडेशन ही करना है हमको, तो क्या मिलेगा, आयरन का आयरन ऑक्साइड और सल्फर का सल्फर डाइऑक्साइड। तो यहाँ पर आयरन का आयरन ऑक्साइड Fe2O3 मिल गया आपको और सल्फर का मिल गया सल्फर डाइऑक्साइड। तो ये तीनों मेथड में करना क्या है, पहला तो सल्फर का ऑक्सीडेशन करना है सल्फर डाइऑक्साइड, दूसरा सोडियम सल्फाइड को सल्फ्यूरिक एसिड से रिएक्ट करेंगे तो सल्फर डाइऑक्साइड मिल गया, थर्ड इसमें सल्फाइड्स लेंगे, इंडस्ट्रियल मेथड है तो जिंक सल्फाइड और आयरन सल्फाइड, जिंक सल्फाइड आयरन सल्फाइड दोनों को रोस्टिंग करेंगे ऑक्सीजन से तो आपको सल्फर डाइऑक्साइड और मेटल ऑक्साइड मिलेगा, जिंक लिया तो जिंक ऑक्साइड, आयरन लिया तो आयरन ऑक्साइड। अब फिजिकल प्रॉपर्टीज ऑफ सल्फर डाइऑक्साइड, इट इज कलरलेस गैस विथ पंजेंट स्मेल, पंजेंट यानी वेरी इरिटेटिंग काइंड ऑफ स्मेल, तो कलरलेस गैस विथ पंजेंट स्मेल एंड इट इज पॉइजनस इन नेचर। अगर हम इनहेल करते हैं SO2 को तो इट कैन लीड टू डेथ, इट कैन कॉज डेथ, क्योंकि क्या होगा हमारे बॉडी में तो वाटर सबसे ज्यादा है, तो आपने SO2 एब्जॉर्ब इनहेल किया, वाटर के साथ कंबाइन होकर सल्फ्यूरस एसिड बना लेगा और एसिड बना तो वो हमारे पूरे सिस्टम को क्या बोलते हैं डैमेज करते जाएगा, तो दैट्स व्हाई वी से इट इज पॉइजनस इन नेचर। और हमारे लंग्स में ऑक्सीजन है ना, तो ऑक्सीजन सल्फर डाइऑक्साइड को सल्फर ट्राइऑक्साइड में कन्वर्ट करेगा, ऑक्सीजन को रिप्लेस कर देगा और वैसे ही चोक होने से डेथ हो जाती है। तो ये सल्फर डाइऑक्साइड इज कलरलेस गैस विद पंजेंट स्मेल, पॉइजनस इन नेचर, हाईली सोल्यूबल इन वाटर, है ना, हाईली सोल्यूबल इन वाटर प्रोड्यूसिंग सल्फ्यूरस एसिड, वही जो मैं कह रहा था कि SO2 कंबाइंस विद वाटर प्रोड्यूसिंग सल्फ्यूरस एसिड। तो ये हो गया सल्फर डाइऑक्साइड का फिजिकल प्रॉपर्टी एंड प्रिपरेशन, कल केमिकल प्रॉपर्टी यूजेस और सल्फ्यूरिक एसिड पढ़ेंगे। ओके, सी यू टुमारो, थैंक यू।